इस शहर का नाम क्या है? एक बेकार सी दोपहर के वक्त पलंग के आखिरी छोर पर बैठे हुए लड़की ने कहा, वो मुझे पसंद है। ही इज सो केयरिंग एंड वेरी हम्बल। मालूम है, मेरी पहली रिंग पर वो फोन पिक करता है। जब मैं कहती हूं अभी आ जाओ, तो वो उसी वक्त आ जाता है। मेरे लिए रात भर जाग सकता है। उसने कई दिनों से अपनी जीन्स नहीं बदली क्योंकि वो मैंने उसे दिलवाई है। अभी वो क्रिकेट खेल रहा है, मगर खेलते हुए भी मुझसे बात करता है। वो मेरे साथ रहना चाहता है। इसके बाद एक लंबी चुप्पी दोनों के बीच आकर बैठ गई। उनके बीच कुछ खास बचा नहीं था जिसे वो प्रेम समझते थे। वो दरअसल एक दूसरे के होने से एकांत को हरा देने का प्रयोजन मात्र था। एक तरल अजनबीपन बढ़ने लगा तो उसके पहलू से उठते हुए लड़की ने आखिरी बात कही, तुम्हारे साथ सिर्फ रो सकती हूं और उसके साथ जी सकती हूं। उसके चले जाने के बाद कई बरसों तक उस लड़के को कुछ खास इल्म न था कि किधर खड़ा है और किस झोंके के इंतजार में है। धुंधली तस्वीरों में उस शहर की सड़कें वीरान हो गई थीं। घंटा घर के पास वाली चाय की थड़ी पर वो चुपचाप सोचता रहता था, इस शहर का नाम क्या है? नदी के किनारे बैठे हुए या वादियों को सूंघते तन्हा रास्तों के मोड़ पर या कभी किसी सूनी सी बेंच पर या शायद किसी पुराने पेड़ की छांव में एक तिनका था उसके हाथ में और अचानक छूट गया, जैसे किसी ने पढ़ लिया हो स्मृतियों में बचा प्रेम। ऐसा सोचते हुए मुझे जिंदगी कुछ आसान लगती है। कुछ रूह को दीवानेपन की कैद में सुकून आता है। जब अचानक बच्चे दौड़ते हुए आते हैं कमरे में, मेरे हाथ से भी कोई पन्ना अक्सर छूट जाता है, जैसे पकड़ी गई हो दोशीज़ा। चिट्ठी लिखते हुए महबूब को कि बातें बेवजह हैं और बहुत सी हैं। इधर कई दिनों से बादलों का फेरा है। हवा अचानक रुक जाती है। शहरों की सड़कें और घर अजनबी लोगों से भर गए हैं। डॉलर की पदचाप से उड़ती हुई धूल पेशानी की मुबारक लकीरों को और गहरा कर रही हैं। अब ये रेगिस्तान मुझे रास नहीं आ रहा। बेडरूम में एक हाथ की दूरी पर प्रीमियम स्कॉच विस्की की 3 बोतलें रखी हैं, मगर रूस की घटिया देशी शराब वोदका पीता हुआ शाम बुझा देता हूं। तुम होती तो इसे भी डेस्टिनी कहते हुए मुंह फेर कर सो जाती।